एक्चुअली आपन पाक आसीबार कारण मु मेडिसिन खाଇବା ପାଇଁ चाहे मेडिसिन रे केमते भरला ओके टी आउट देखा को पटो केते मूवमेंट होची केते मूवमेंट होची पूरा अधिक मूवमेंट होची लेफ्ट साइड सर राइट साइड को लेफ्ट साइड सेटिंग मूवमेंट होची रिलैक्स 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 पूरा स्टिफ थिला सर सेटा एला नाटा कौन कहले चित्तरंजन आपट बॉयस सर 50 सर अपन कोड आछंदी जोड़ा के अनुसार जोड़ारू सर कौन असुविधा हो आपन कहले असुविधा कहले बैक पेन माने ए बैक करू ने कि अंटा पर्यंत पेन होची अंटा माने ए पोजीशन माने एमते बेंड करी हो नै बेंड करे असुविधा होची अब मिड बैक टाइप पेन होची ना खाली आपन मिड बैक टाइप पेन होची मिड बैक वो बैक को अंटा अंटे ए साइड टा बेसी पेन होची मतलब सर ठिया गले ठिया जल्दी बोली जाओ ए जगह सर पेन होची माने ए जगह अच्छा प्लस ए जो मेरुदंड पूरा विशेष करके ए ठीक सर एटा उठान दो ओके ये सब मसल पूरा टाइट अच्छी आपनकर पूरा सीवियर टाइटनेस अच्छी और एटा पोस्चर टिके भी खराब हे जा शोल्डर टा टिके आपन सर राउंडेड अच्छी एमते आगु को रोजे ए एटा जतो आगु बेस बसुथिबे कि चालुथिबे ठियाले सब टाइट हे टाइट लागुथिबे आपनको ठीक है बसन सर ने सोइला को माने कड़ लोटे होनी कड़ लोटे काटुची ओके कौन कले सर आपन अधिक पेन बसिले चालिले ठियाले कौन कले पेन हुए मैं बसिले कंटीन्यूअसली जमते मो जानी करूची ओके तो माने बहुत कष्ट होची सेटा एमते स्ट्रेट ए टाइप रो करले टिके आराम लागुची न पछू जते नइले भल लागुची सर आगु को नइले पेन होची माने आगु नइ कि दिन से उठेबा कि कोन करे से टाइम रे अधिक पेन होची आउ कोन कले सर पेन होची बस सर आपण जदी केबे पड़ी एथिला ना एटा केमति पेन स्टार्ट हैला पड़ी किछि पड़ी ना केबे आपण कोन करबे से बसिया काम ट्रैवलिंग भी रोज आपण करो ट्रैवलिंग रोची कंप्यूटर बसी कि 7-8 घंटा बसिया 7-8 घंटा पर बस एक्चुअली आपनकर कोन छी ना आपण जेतु पड़ी ना देला बहुत दीटा दिन से पे होय जदी किछि आपण इंजुरी हेछि न आपन को पोस्चर पे प्रॉब्लम होय एक्चुअली आपन पोस्चरल प्रॉब्लम अछि आपण जो प्रोलॉन्ग सिटिंग करछंदी मसल पूरा बहुत स्टिफ है पोस्चर टा पूरा खराब है एक्चुअली हम स्पाइनल कॉर्ड हम एस शेप रे रहया कथा ठीक है आपन कोइ ना ए जो आगु कंप्यूटर नै केंत बसचंदी सेटा बेंड है ठीक बेंड हला तो आपन टोटल बॉडी प्रेशर आपन अंटर पड़ स्लाउच पोस्चर है अब बेस कंप्यूटर चला ये जो बेको सब टाइट हला वाला लागो तो कंप्यूटर यूज करथिबे टाइट लागो आपन को एटा कोन होय ना सर कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट कोन होय ना बोन टा को हम एडजस्टमेंट करले नर्व रो सब आपन कंप्रेशन टिके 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 अछि सेति पे आपन विभिन्न जगह को पेन जाउची विभिन्न स्टिफनेस अछि मसल कायरोप्रैक्टिक मसल टा रिलैक्स हो जिवो पेन टा भी कमी जिवो आ केतटा एक्सरसाइज भी आपन सिखेबो हमें जोटा कि आपन पोस्चर करेक्शन करे पड़े माने करले ठीक हबो पोस्चर करेक्शन सर गोटे दि दिन ठीक होएनी सेटा टी कंटीन्यूअस करे पड़े माने ट्रीटमेंट सहित सेटा टी करिवे यदि ता पूरा पेन ठीक हे पारे विदाउट मेडिसिन विदाउट सर्जरी ठीक हे पारे सर ठीक है ए जो माने ए पेन होची ना अंटारो ओके ए गोडो भी अफेक्ट पडुची गोडो भी अफेक्ट पडुची केवल एक्चुअली आपन कहना जो स्पाइनल कॉर्ड गोडो को पेन रेडिएट करछन दीटा रीजन भाई गोडो को पेन रेडिएट करे गोटो जे हमर स्पाइनल कॉर्ड माने एटा स्पाइनल कॉर्ड साइड नर्व ग्रास को बाहर है ठीक अछि तो डिस्क भीतर से डिस्क ता बेले बेले कंप्रेस कर देता है नर्व को कंप्रेस करले जो पेन टा को सियाटिका पेन वाला कहउछन आपन सियाटिका पेन दा कहंदी से दीटा रीजन भाई गोटे कहंदी सियाटिका पेन से भी सेमती सर अंटर बाहर के गोडो को पेन जीवो आ गोटे कहंदी पायरिफॉर्मिस सिंड्रोम रे भी माने आपन सेटा किंतु एटी आपनकर एठू बाहर पिछा पाखर बाहर के पेन जो आपन अंटार जाउची तो अंटार जाउची माने मोस्ट प्रोबेबली आपनकर सियाटिका पेन अछि सेटा भी हम सर जो एडजस्टमेंट करबा सेतर हमर एटा ठीक हे परियो किंतु ठीक है सर कंटिन्यूएशन दरकार आप सर ट्रीटमेंट करबा ट्रीटमेंट कला पर देखबा केते कोन रिलैक्स होची ठीक अछि
ଟିକେ ଆଉ ଥରେ ଦେଖାନ୍ତୁ କେଉଁ ପଟକୁ କେତିକି ମୁଭमेଣ୍ଟ ହେଉଛି ଦେଖନ୍ତୁ କେତିକି ମୁଭमेଣ୍ଟ ହେଉଛି ପୁରା ଅଧିକା ମୁଭमेଣ୍ଟ ହେଉଛି ଲେଫ୍ଟ ସାଇଡ୍ ସେ ରାଇଟ୍ ସାଇଡ୍ तो आम सार आम कनसल्टेशन करदे जो आम अपर बैक लो बैक और मिड बैक पेन थिला फिजियोथेरापी भी कंप्लीट हो जाइए एबे आम कायरोप्रैक्टिक सेक्शन को जीवा अपर बैक लो बैक और मिड बैक को आम ट्रिटमेंट करवा सर जमी देखिए तुम राइट साइड को भलसे बेंड हो पड़ी कि लेफ्ट साइड बहुत टाइट अच्छी तो आम मोर लेफ्ट साइड को बेसी फोकस करवा सब होल बॉडी ही एडजस्टमेंट करवा हाँ सर बॉडी पूरा ढिला रखिले पूरा ढिला रख लंबा निश्वास नियंतु छाड़तु आउ थे नियंतु छाड़तु छाड़तु रिलैक्स लंबा नियंतु छाड़तु आउ थे छाड़तु रिलैक्स सीधा करते हैं पूरा ढीला रखो सर बॉडी पूरा रिलैक्स पूरा ढीला हाँ पूरा ढीला रखो सर पूरा सीवियर टाइट है आपन बॉडी सर से तो दिंतु पूरा ढीला रखो सर पूरा ढीला मोर को भूलिए सर सर सब वालेटा पछे रखिए वालेट पछे रखिले सियाटिक नर्व एबे थाओ ट्रिटमेंट पर काटिदेवे कि रखिले कौन हम ना सियाटिक नर्वटा एमती बाहर थाए अंटा देकी गोड़ को तो ये जगह चापी जाए बसले चापी हेल्ले अधिका पेन हुए जी आडजस्टमेंट हेल्ले पुणी जो कद से कथा हो जाए बॉडी रिलैक्स रखु पूरा ढीला रखु सर लंबा निश्वास हाथ साइड रखु लॉक करके हाथ इट रखु ढीला रखु रिलैक्स सेपड़ बोल जाता बॉडी पूरा ढीला कोड काटू सर बहुत पेन होची काटू ढीला ढीला रखो टिके पाखु पड़ा आसले हाँ ढीला रखो सर बॉडी हाथ दिंतु ढीला सर पूरा ढीला पूरा स्टिफ थिला सर से गोड़ सीधा कर दिंतु ढीला सर पूरा ढीला गोड़ ढीला रखु बॉडी पूरा रिलैक्स पूरा ढीला हाँ रिलैक्स पूरा ढीला सर रिलैक्स पेट मारी सो जाए हाथ दी साइड को करूँ सर बॉडी पूरा रिलैक्स रखते मुंड गोटे साइड करूँ ढीला पूरा ढीला बॉडी रिलैक्स हाथ आग पटे क्रॉस करूँ सर छाती उठाते दिंतु से हाथ भीतर पटे पूरा ढीला सर रिलैक्स सीधा सो जाते ऊपर को नहीं तल को जाते अब तल को जाते बॉडी रिलैक्स पूरा ढीला रखो पूरा ढीला सर ढीला को जाए टाणीला पूरा सर अंटा जाए टाणीला एवं मुवमेंट कर देखिए सर आगुरी जो पेनटा थी जोटा जे बुली हो ना बुलेले लेफ्ट साइड को केत बुली हो देखिए टी मोबिलिटी बढ़ी तो आग अपेक्षा मैंने पुराना जो कम ना गोटे सेसन तो सर पूरा ठीक हो जाए टी कंटिन्यू सेसन कले कि बेसी इफेक्टिव हुए ढीला रखु रिलैक्स ढीला रखु रिलैक्स ठीक है सर कंटिन्यू सेसन कले पूरा ठीक हो पार सर माने प्रथम जिते आप आसले पेन जो थिला तो प्रथम रू एबे भीतर किसी रिलीफ है कि नहीं रिलीफ तो लागुच माने गोटे दिन तो सर पूरा हुए किसी रिलीफ लगी ना रिलीफ लगे ओके सर जो आप पेशेंट मैंने जो मैंने चाहते कि मेडिसिन खाई ऑपरेशन कर ठीक होते और बिना मेडिसिन बिना ऑपरेशन आप कौटा ठीक मैंने भाग ना एक्चुअली आपन पाक आसवार कारण मैं मेडिसिन खाया पे चाहे बिना मेडिसिन रे केमते भलो ओके ओके
तो न्याचुराल वे कले जिनसा सर न्याचुराल जिनसा न्याचुराल मेडिसिन की ऑपरेशन कले न्याचुराल जिनसा रुहे नहीं सेटा डैमेज हो जाए धीरे धीरे सो बेटर टी कंटिन्यू सेशन कले सर पूरा ठीक हो एक्चुअली आपनकर ई माने मु यूट्यूब रे देखि सर्च करी कि आपन पाक आसली कि माने विदाउट मेडिसिन केमते ठीक है सर ठीक है जो कि असुविधा नहीं।